خواتین و حضرات، بھائیوں بہنوں، دیویوں سجنوں، یادوں کے خزانے سے بیش قیمتی نغمے اور داستانیں لے کر میں ایک بار پھر آپ سے مخاطب ہوں، حاضر ہوں آپ کے سامنے، خیر مقدم کرتا ہوں آپ سب کا اس شو میں جس کا نام ہے سہانا سفر ود انو کپور، صرف 92.7 بگ ایف ایم پر۔ ہندی سنیما کے سنہرے دور کے سنہرے نغمے، داستانیں فنکاروں کی، گلوکاروں کی، شاعروں کی، نہ جانے کتنی داستانیں، نہ جانے کتنی یادیں ہیں، سبب یہی ہے کہ آپ کا دل بہلا سکیں۔ تو آج اس کڑی میں پیش خدمت ہیں کچھ قصے، جیسے کہ آج میں آپ کو سناؤں گا کیسے گیتا دت نے اپنے پتی گرو دت کو رنگے ہاتھوں پکڑنے کے لیے وحیدہ رحمان کے نام سے لکھا جھوٹا خط۔ یہ ہوگی پہلی کہانی۔ دوسری کہانی میں ایک بار گریٹ ایس ڈی برمن نے اپنے بیٹے پنچم سے پوچھے بغیر انہوں نے یوز کر لی پنچم کی دھن۔ پھر کیا ہوا؟ ہوائی جہاز میں سفر کرنے کے لیے امجد خان کو کون سا ڈر کھایا جا رہا تھا؟ ایک فلم کی وجہ سے ٹوٹ گئی منگنی سگائی اشوک کمار جی کی۔ ارے کیوں ششی کپور جب ایک گھاؤ کے درد سے چیخ رہے تھے تب ان کے پتا نے ایسی حالت میں کیوں دکھایا آئینہ، اور آئینہ دکھا کر کیا کہا؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں ہوں گی آج کے شو میں۔ تو آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ شروع کرتا ہوں آج کا شو اس سدا بہار نغمے کے ساتھ۔ گریٹ سنگر گیتا روئے، جو گرودت سے شادی کرنے کے بعد بن گئیں گیتا دت۔ سبھی جانتے ہیں کہ شادی کے کچھ سمے بعد سے گیتا جی اور گرو صاحب کی میرڈ لائف بہت مشکلات کے دور سے گزر رہی تھی۔ گیتا جی نے اپنا پروفیشنل کریئر گرستی اور بچوں کی وجہ سے چھوڑ دیا تھا، اور گرودت فلم پروڈکشن اور ڈائریکشن میں اتنے مصروف ہو گئے کہ پریوار کی طرف دھیان دینا بند کر دیا۔ پریوار اور گرودت کے بیچ میں دوریاں بڑھتی گئیں، اور کیونکہ وحیدہ رحمان کے ساتھ گرودت کی وابستگی تھی، بہت ساری فلموں میں کام کر رہے تھے، تو when you are in sight you are in mind والا چکر ہو گیا۔ اور خوبصورت تو تھیں وحیدہ رحمان۔ بہرحال دونوں کے بیچ میں نزدیکی بڑھی، انترنگتا ہو گئی، اور ہو گیا پیار۔ دونوں کے پیار کے چرچے جب میڈیا میں پھیلنے لگے تب گیتا جی نے اپنے دوست، اپنی متر اسمرتی وشواس سے اس بارے میں بات کی، تو اسمرتی وشواس نے گیتا دت کو سچائی کا پتہ لگانے کے لیے کچھ ٹپس دیے۔ اب ہوتا کیا صاحب، ایک دن گرودت صاحب کو ایک لیٹر ملا، جب خط کھول کے دیکھا تو وہ خط وحیدہ کے نام سے تھا، اور اس میں لکھا تھا کہ میں تم سے بات کرنا چاہتی ہوں اور خود کو روک نہیں سکتی ہوں، میں اپنی سدھ بدھ کھو بیٹھی ہوں، جانے تم نے ایسا کیا کر دیا ہے۔ اور خط کے انت میں شام کو 6:30 بجے نریمن پوائنٹ پر ملنے کے لیے کہا گیا تھا۔ بالکل فلمی بالکل تھا معاملہ۔ یہ خط کا مضمون اور خط آنے کا سبب گرودت صاحب سمجھ نہیں پائے، اور انہوں نے اپنے دوست جو ان کی فلمیں بھی لکھا کرتے تھے ابرار الوی صاحب کو بتایا، یہ خط دکھایا۔ یہ خط دیکھتے ہی ابرار الوی بھانپ گئے کہ یہ خط وحیدہ نے نہیں لکھا ہوگا، کیونکہ ان سے تو وہ لگ بھگ روز ہی سیٹ پر ملتے تھے، اور ایسے میں الگ سے بلانے کے لیے اس لیٹر کا لکھنا کچھ جچ رہی رہا تھا، عجیب سا تھا۔ دونوں نے اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے پتہ لگانے کا نشچے کیا، اور طے سمے سے کچھ پہلے دونوں نریمن پوائنٹ کی طرف گئے، اور کچھ دور پہلے سی سی آئی کرکٹ کلب آف انڈیا کے پاس جا کر رک گئے، جہاں سے وہ میٹنگ پوائنٹ پر نظر رکھی جا سکے۔ ٹائم ہوا اور وہ کیا دیکھتے ہیں کہ کار وہاں پر آ کر رکی، اور اس کے اندر گرودت کی پتنی گیتا اپنی سہیلی اسمرتی کے ساتھ آئی تھیں۔ کچھ دیر رکنے کے بعد جب گرودت سامنے نہیں آئے تو اسمرتی وشواس اور گیتا دت دونوں وہاں سے چلی گئیں۔ اب گرودت کو سارا ماجرا سمجھ آ گیا تھا، اور یہ بات پکی ہو گئی کہ خط وحیدہ رحمان نے نہیں گیتا جی نے لکھا تھا۔ اپنی پتنی کو اپنے اوپر اس طرح جاسوسی کرتے ہوئے دیکھ کر ان سے رہا نہیں گیا، اور وہ سیدھے گھر جا کر گیتا سے اس کے بارے میں پوچھنے لگے،
तो मियां बीबी के बीच में भी झगड़ा हो गया। गीता जी ने पूछा होगा वहीदा रहमान के बारे में, हीटेड आर्ग्यूमेंट हुआ और ये गर्मा गर्मी इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि गुरुदत्त ने हाथ उठा दिया अपनी पत्नी गीता दत्त पर। ये पहली बार हुआ था जो दूरियां थीं, जो दरार बन गई थी, वो बन गई एक लंबी ना पाटने वाली खाई। लाइक फादर लाइक सन, ये कॉम्बिनेशन फादर जीनियस हो और बेटा भी जीनियस हो बहुत रेयर है। जो गिनी चुनी मिसालें हैं उनमें से एक मिसाल है उस्ताद अल्लाह रखा और उनके बेटे जाकिर हुसैन, या सचिन देव बर्मन और उनके बेटे हार्डी बर्मन, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन जीनियस फादर को क्या जरूरत पड़ गई अपने ही बेटे की धुन को लेने की, और वो भी बगैर परमिशन के। बचपन में पंचम कलकत्ता में रहते थे लेकिन संगीत के कीड़े के कारण पढ़ाई में मन नहीं लगता था, और इस बात की शिकायत पंचम के दादा दादी बेटे एसडी बर्मन से करते रहते थे। तो एक दिन पिता एसडी बर्मन ने सोचा कि पंचम को, बेटे को, बंबई बुला लेना ही ठीक है। बंबई बुलाया गया और यहीं पर संगीत की तालीम दिलवाना शुरू कर दिया। बेटे पंचम ने संगीत सीखते सीखते पिता के साथ काम करना भी शुरू कर दिया। पिता के काम में हाथ बटाते थे, अरेंजमेंट में हाथ बटाते थे, और 15-16 साल की कच्ची उम्र में ही कुछ कुछ कंपोज करना भी शुरू कर दिया। संगीत की तालीम लेते हुए माउथ ऑर्गन बजाने का शौक था, वो तबला भी अच्छा बजाते थे, माउथ ऑर्गन पे कंपोज करना शुरू कर दिया, और जो ट्यून बनाते वो अपने पिता के साथ शेयर भी करते थे, बाबा ये बनाई है। सन 1956 में एसडी बर्मन की एक फिल्म आई फंटूश। उस फिल्म का एक गीत सुनकर बेटा राहुल देव बर्मन चौंक गया। एक गीत था ए मेरी टोपी पलट गया, क्योंकि ये तो वही धुन थी जो बेटे पंचम ने कुछ समय पहले बनाई थी और अपने पिता को सुनाई थी। पंचम हैरानी में था और अजीब सा लग रहा था कि बाबा ने पूछे बिना इस धुन को कैसे यूज कर लिया। उसने अपने पिता से पूछा, आपने मुझसे बिना पूछे मेरी धुन इस्तेमाल कर ली। पिता एसडी वर्मन ठहाका मार कर हंसे और बोले, बेटा तेरी धुन किसी बाहर वाले ने थोड़े ही ली है, तेरे बाबा ने ही ली है, और तुम्हें खुद को भाग्यशाली समझना चाहिए कि तुम्हारी धुन को मैंने फिल्म में इस्तेमाल किया और ये लोगों तक पहुंच गई। बेटे पंचम को गर्व तो हुआ लेकिन फिर भी पूछा, ठीक है तो क्या आप मानते हैं कि मैं अच्छा कंपोज कर लेता हूं। तब एसडी बर्मन ने अपने बेटे से कहा कि तुम अच्छे कंपोजर हो कि नहीं, यही टेस्ट करने के लिए मैंने तुम्हारी इस धुन को फिल्म में यूज किया है, ताकि देख सकूं कि तुम्हारी कलाकारी लोगों को पसंद आती है कि नहीं। ये धुन सबको पसंद आ गई है तो मैं कह सकता हूं कि तुम आज नहीं तो कल लेकिन बन जाओगे एक बहुत बड़े कंपोजर। और ऐसा ही हुआ। जीनियस फादर एसडी बर्मन, जीनियस सन आरडी बर्मन। आप सभी जानते हैं कि गब्बर सिंह का रोल अमजद खान के फिल्मी करियर का सबसे यादगार रोल रहा और टर्निंग पॉइंट भी था उनके करियर का। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि जब उन्हें ये रोल मिला था तो इस रोल को लेकर जितने वो एक्साइटेड थे उतने ही इनसिक्योर्ड भी महसूस कर रहे थे। ये किस्सा राइटर अनुपमा चोपड़ा की किताब शोले से निकाल कर बता रहा हूं। इस फिल्म में उन्होंने शोले फिल्म के निर्माण से जुड़ी तमाम जानकारियां दी हैं। बात तब की है जब उन्हें शोले फिल्म की शूटिंग के लिए बैंगलोर निकलना था, बैंगलोर के पास ही इसकी लोकेशन थी। मगर इससे पहले वाले दिन वो अब बार बार अपनी पत्नी से पूछ रहे थे कि क्या तुम्हें लगता है कि मैं कर पाऊंगा। पत्नी ने कहा, बिल्कुल कर पाएंगे, आप बेहतरीन एक्टर हैं, मैंने आपके कितने प्ले देखे हैं। इस पर अमजद खान ने कहा, प्ले में काम करना अलग बात है, थिएटर अलग चीज़ है और सिनेमा एक अलग चीज़ है। अपने पति को इतना नर्वस देखकर उन्होंने कहा, खुद पे भरोसा रखो मियाँ, अल्लाह सब ठीक कर देगा। अगले दिन सुबह उनकी फ्लाइट थी और निकलने से पहले
जब उन्होंने कुरान शरीफ को अपने माथे से लगाया तब उनकी बेगम को एहसास हुआ कि मियाँ जी इस फिल्म को लेकर इतने नर्वस हैं कि आज दुआ कर रहे हैं और कुरान को माथे से लगाकर थोड़ा हौसला बंधा, हिम्मत आई और अपनी पत्नी से बोले, अमजद खान, कि अब मुझे लगता है कि शायद मैं कर पाऊंगा, और ये कहकर एयरपोर्ट की तरफ चल पड़े। मगर सारे रास्ते टेंशन इसी रोल की थी और इसी स्ट्रेस और टेंशन में वो फ्लाइट बोर्ड कर गए। फ्लाइट उड़ी, मगर जब फ्लाइट उड़ी तो उड़कर बैंगलोर नहीं पहुंची। अचानक आई हाइड्रोलिक खराबी के चलते वो बॉम्बे सिटी के ऊपर ही चक्कर लगाती रही और कुछ देर के बाद वापस बम्बई एयरपोर्ट पर ही लैंड कर गई। सारे पैसेंजर्स उतर गए, वेट कर रहे थे। अमजद खान भी उनमें से एक थे, लेकिन मन में आशंका उठी कि ये गड़बड़ी का संकेत है कि मुहूर्त ही खराब हो गया। तो ये सब सोचकर उन्होंने अपने घर पर इसकी इंफॉर्मेशन नहीं दी और 5 घंटे तक बम्बई एयरपोर्ट पर ही इंतजार करते रहे। जब टेक्निकल खराबी को दुरुस्त करने के बाद दोबारा फ्लाइट के उड़ने की घोषणा हुई तो बहुत कम ही ऐसे यात्री थे जिनमें दोबारा उस फ्लाइट में बैठने का जिगरा हो। कुल मिलाकर कोई 4 या 5 लोग रहे होंगे, जिनमें से एक अमजद खान भी थे। फ्लाइट ने दोबारा टेक ऑफ किया और पूरे सफर के दौरान जहां बाकी के पैसेंजर अपने परिवार को याद करके सही से बैंगलोर पहुंचने की कामना कर रहे थे, वहीं इस किताब में अनुपमा चोपड़ा ने ऐसा बताया कि अमजद साहब अपनी पत्नी और अपने 1 महीने के बेटे के बारे में नहीं सोच रहे थे। उनके दिमाग में तो बस एक ही डर था कि कहीं अगर प्लेन क्रैश हो गया तो ये गब्बर का रोल उनके हाथ से निकलकर वापस डैनी को नहीं चला जाए। इस तरह की कश्मकश और संशय गब्बर सिंह के रोल को लेकर अमजद खान के दिल में तब तक चल रही थी जब तक कि उन्होंने 2-4 अच्छे शॉट देकर अपने आत्मविश्वास को बढ़ा नहीं लिया। अशोक कुमार जी की पहली फिल्म जीवन नैया जब रिलीज हुई तो उनकी जिंदगी में आ गया एक भूचाल और तूफान और जिंदगी की नैया डोलने लगी। इस फिल्म को करने से पहले अशोक कुमार जी का रिश्ता भागलपुर के एक बहुत बड़े संपन्न पढ़े लिखे परिवार की लड़की से तय हो चुका था। यह फिल्म रिलीज हुई और देखी गई, लड़की के परिवार वालों को पता चला कि उनका दामाद अशोक कुमार फिल्म में काम करता है, तो उन्होंने ये कहकर रिश्ता तोड़ दिया कि भैया हम इज्जतदार शरीफ लोग हैं, खानदानी लोग हैं और नौटंकी करने वाले भांडों के लड़के से शादी नहीं कर सकते, बेटी की लाइफ बर्बाद नहीं करेंगे, यही इंप्रेशन हुआ करता था। अशोक कुमार के पिताजी भी बहुत नाराज हुए और ये सख्त हिदायत दी कि गंदा काम छोड़कर वापस घर लौटाओ। अब बेचारे अशोक कुमार क्या करते, कन्विंस करने की कोशिश की पिताजी को कि बाबा मैं कोई गंदा काम, गलत काम नहीं कर रहा हूं, आप एक बार मेरी फिल्म तो देख लीजिए। अच्छा, पिताजी ने कहा दिखाओ, और जब पिताजी ने फिल्म देखी तो और भड़क गए। अशोक कुमार के ऊपर क्रोधित होके उन्होंने कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम पराई औरतों के साथ बगीचे में नाचते हो, बेशर्म, निर्लज्ज। अशोक कुमार अपने पिता को समझाने की कोशिश की, अशोक कुमार, कि ये कोई सच्चाई नहीं है, ये तो सिर्फ पर्दे पे किया गया एक एक्ट है, नाटक है, अभिनय है, और वो औरत जो आप जो कह रहे हैं वो औरत देविका रानी है और वो ऑलरेडी शादीशुदा है। इस पे पिताजी और भड़क पड़े, कह लगे अरे कमबख्त निर्लज्ज, एक तो फिल्मों में गंदे काम करते हो और दूसरा शादीशुदा औरतों के साथ गाते हो, नाचते हो, वहां पर कोई जरूरत नहीं फिल्मों में काम करने की, और इस औरत का क्या है? आप समझ सकते हो जमाने का क्या, किस तरह का परसेप्शन, किस तरह का आउटलुक होगा। वापस घर आओ और वकालत करो। अशोक कुमार उस समय कुछ नहीं बोले और सब्र के साथ अपने पिता के गुस्से के ठंडा होने का इंतजार करते रहे। इसी बीच वो हिमांशु राय की एक और फिल्म साइन कर चुके थे, अछूत कन्या। जैसे ही उन्हें फिल्म की स्क्रिप्ट में उनके और देविका रानी के बीच कुछ रोमांटिक सीन्स का पता चला तो उन्होंने आपत्ति करते हुए कहा कि मैं ये सीन्स नहीं करूंगा। हिमांशु राय ने पूछा, क्यों नहीं करोगे भाई? तब हिमांशु राय को अपने पिता के साथ हुए झगड़े की बात याद आई। सबने समझाया कि ऐसा नहीं है, धीरे धीरे तुम्हारे परिवार वाले समझ जाएंगे कि अभिनय है, कलाकारी है। फिल्में रिलीज हुई, सफल हुई, दर्शकों ने अशोक कुमार के काम को बहुत सराहा, अशोक कुमार बन गए हमारे देश के बहुत बड़े स्टार, और
चढ़ते सूरज को सभी प्रणाम करते हैं। धीरे धीरे पिताजी का गुस्सा भी ठंडा हो गया, पिताजी को भी लगा कि मेरा बेटा इज्जतदार काम करता है। फिर बाद में बहुत अच्छे परिवार की लड़की के साथ ही अशोक कुमार जी की शादी हुई। ये बड़ा मज़ेदार किस्सा मैंने आपके साथ शेयर किया। एक ज़माना था कि जब इस तरह के कामों को ठीक नहीं माना जाता था, नाटक नौटंकी ये सिनेमा ये क्या है। बात एक ऐसी एक्ट्रेस की जिन्होंने इस इंडस्ट्री में शुरुआत की एज ए सिंगर, और जब एक्टिंग की बात आई तो जिद पकड़ ली, पहली फिल्म करेगी तो सिर्फ दिलीप कुमार के अपोजिट, नहीं तो नहीं करेंगी। ऐसा कड़क फैसला लेने वाली ये सिंगर और एक्ट्रेस थी उमा देवी उर्फ टुनटुन जी। जोरदार तालियां टुनटुन जी के। गायिका के तौर पर आई थी, बाद में एक्टिंग की तरफ मुड़ गई, दिलीप कुमार के साथ काम करेंगे। जब ये बात टुनटुन ने अपने मुंह बोले भाई नौशाद जी को बताई तो बहुत हंसे, खिलखिलाए। और एक बार जब नौशाद साहब को ऐसा मौका मिला तो उन्होंने दिलीप कुमार को बताया कि भाई टुनटुन जो है वो अपनी पहली फिल्म आपके साथ करने की जिद लगा बैठी है, वो अड़ गई है कि एक्टिंग तभी करेगी जब आप उनके साथ फिल्म करेंगे। दिलीप कुमार ने कहा अगर ऐसी बात है तो मौका आने दीजिए, मैं उनके साथ काम करूंगा। और साहब ये मौका आ गया 1950 के अंदर जब फिल्म बन रही थी बाबुल, तो दिलीप साहब के कहने पर इस फिल्म में टुनटुन जी के लिए अलग से रोल लिखा गया, ध्यान रखिएगा, और नाम रखा गया टुनटुन। और इस तरह टुनटुन यानी उमा जी की यह हसरत की दिलीप कुमार के साथ ही अपनी एक्टिंग की शुरुआत करेंगी पूरी हो गई। और मैं आपको बता दूं कि उमा देवी को यह नाम टुनटुन भी दिलीप कुमार साहब ने दिया है। उनका नाम तो उमा देवी था, उमा देवी के रूप में वो गाने गाती थी, तभी तो नौशाद साहब से मुलाकात हुई थी, दिलीप साहब ने उनको नाम दिया टुनटुन। अब सीन करना है, सीन ये था कि दिलीप साहब को एक खड़ी हुई चारपाई के इर्द गिर्द भागना था और टुनटुन जी को दिलीप कुमार को पकड़ना था। गांव में पली बड़ी टुनटुन, माशाल्लाह कद्दावर टुनटुन, लेकिन मोटी होने के बावजूद फुर्तीली टुनटुन जोश में जब भागना शुरू करती तो दिलीप कुमार को पीछे छोड़ देती और खुद आगे निकल जाती और डायरेक्टर कहता है भाई तुम पीछे रहो। कई बार रिटेक हुआ और उसके बाद फाइनली कुछ इस तरह से सीन हुआ कि टुनटुन भागते भागते दिलीप कुमार को पकड़ती हैं और पकड़कर पीछे खींच लेती हैं, लेकिन इसी खींचा तानी में टुनटुन से चारपाई गिर जाती है। जैसे ही चारपाई गिरती है टुनटुन का बैलेंस भी बिगड़ जाता है और वो दिलीप कुमार को लेके जमीन पर गिर जाती हैं। हालांकि ये सब चीजों का जैसे हुआ है वो सीन का हिस्सा नहीं था, मगर जब ये नेचुरली हो रहा था तो डायरेक्टर साहब को लगा जब हो ही रहा है तो ठीक है रख लो। तो उमा देवी और टुनटुन जी को याद करते हुए उनका एक गीत सुनवाने जा रहा हूं। ये बात है तब की जब शशि फिल्मों में काम नहीं करते थे, थिएटर में हिस्सा लिया करते थे। एक बार शशि कपूर की पीठ में घाव हो गया और बीमारी इतनी बढ़ गई कि उसका ऑपरेशन करना पड़ा। ऑपरेशन के बाद शशि कपूर जब घर आ गए तब भी उन्हें अचानक उसी जगह पर बहुत दर्द उठा, दर्द बहुत बढ़ गया, चिल्ला पड़े, रोने लगे। जब इस दर्द से चिल्लाने की आवाज पिताजी पापा जी पृथ्वीराज कपूर ने सुनी तो वो तुरंत दौड़कर उनके लिए एक शीशा ले आए। शशि कपूर को कुछ समझ में नहीं आया कि आखिर पापा जी ये शीशा लेकर क्यों आए हैं। कुछ वो समझ पाते इससे पहले ही पिताजी ने कहा ये शीशा देखो। और दर्द की वजह से चेहरे पर जो भाव आए हैं, एक्सप्रेशन आए हैं, उन एक्सप्रेशंस को अपने जहन में बिठा लो, क्योंकि ठीक होने के बाद तुम्हें इस दर्द की सीमा का एहसास तो नहीं रहेगा, मगर तुम्हारे ये एक्सप्रेशन, ये भाव ही तुम्हें बाद में अच्छा परफॉर्म करने में मदद करेंगे। इस घटना के कुछ सालों बाद जब वो एक रोल कर रहे थे जिसमें उनको एक दर्द से गुजरता हुआ अपने आप को दिखाना था, तब उन्हें शीशे की घटना और पापा जी की कही हुई बात याद आई और उन्होंने अपने उस परफॉर्मेंस में वही एक्सप्रेशन दिए थे, चेहरे को उसी तरह बनाया था जिस तरह उस दिन उनका चेहरा दिख रहा था। आज मैं आपसे विदा लेता हूं, मेरे प्रणाम स्वीकार करें। जय हिंद, वंदे मातरम।